हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अनीफ़ और आप देख रहे हैं मोहम्मद अनीफ़ शानी। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड, आज की वीडियो अर्निंग ऐप पे है कि आप कैसे घर बैठे ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं और तकरीबन 10 मिनट में आप 15 से 20 डॉलर घर बैठे बगैर किसी काम के अर्न कर सकते हैं। जस्ट आपने वीडियोज़ वॉच करनी है और आपने उन्हें पोस्ट करते जाना है और आप 10 डॉलर या 15 डॉलर ऑनलाइन अर्न कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटी का आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नई वीडियो आपको बआसानी हासिल हो सके। तो वीडियो की तरफ चलते हैं। फ्रेंड, आपने वीडियो ज़रा भी स्किप नहीं करनी है। अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगी। तो हम पहले रजिस्टर कर लेते हैं दोबारा से, ठीक है ना। अपना नाम एंटर करेंगे, मोहम्मद अनीफ़, ठीक है, निशानी, मोबाइल नंबर 0309064500, ठीक है ना। क्रिएट पासवर्ड, तो मैं पासवर्ड क्रिएट, तो देखें ये मेरा अकाउंट रजिस्टर हो गया है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपने कैसे अर्निंग करनी है, ठीक है ना। लकी स्पिन पे पहले हम चले आते हैं कि आपने यहाँ से कैसे अर्निंग करनी है। तो स्पिन करते हैं, ठीक है ना। यू हैव विन 0 रुपीज़। तो ये देखें, ये इसके सामने आ गया, तो ये हमें नहीं मिले, ठीक है ना। दोबारा फिर स्पिन कर लेते हैं। फिर नहीं मिले। यू हैव विन 1 रुपीज़, ठीक है ना। वो कह रहे हैं कि आपने 1 रुपीज़ विन कर लिया, कंग्रेचुलेशन, ठीक है ना। दोबारा फिर स्पिन करते हैं। 1 रुपीज़, ठीक है ना। ₹2 कैन स्पिन 10 आइटम इन डे। वो कह रहे हैं कि 10 बार आप इसे स्पिन कर सकते हैं एक दिन में। तो हमने 10 बार मुकम्मल कर लिया। अब दूसरी तरफ चलते हैं, ठीक है ना। माय अर्निंग पे चलते हैं। तो हमारी टोटल बैलेंस हो गया है 2 रुपीज़, ठीक है ना। ऐड आ चुका है, हम इसे स्किप करेंगे, ठीक है ना। स्किप करने के बाद वो कह रहे हैं मिनिमम विड्रॉ 50 रुपये आप विड्रॉ करा सकते हैं इससे, ठीक है ना। तो फिर वापस चलते हैं, विजिट एंड अर्न, इस पर हम चलते हैं। वेबसाइट 1, सब्सक्राइब एंड वेट। वो कह रहे हैं वेट करें, ठीक है ना। ऐड आ गया, फिर हम इसे कैंसिल करें। तो ये वेबसाइट है, वो कह रहे हैं इन्हें आप सब्सक्राइब करेंगे यूट्यूब पर तो आपको पैसे, वो कह रहे हैं कि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको पैसे मिलेंगे। इसमें काफ़ी ऐड आते हैं, आपने ऐड को स्किप करते जाना है, ठीक है ना। और पैसे आपने अर्न करते जाना है। आप तकरीबन 10 मिनट में काफ़ी अर्न कर लेते हैं, ठीक है ना। तो उसके बाद टुडे टास्क देख लेते हैं, इसमें हमें क्या मिलता है। टास्क 1, ठीक है ना। इसमें जो ऐड है वो काफ़ी सारे हैं फ्रेंड, आपने ऐड को स्किप करना है, ठीक है ना। उसके बाद वॉच वीडियो पे चले जाते हैं, वीडियो 1 पे बात।
फ्रेंड जो इसकी एड्स हैं काफ़ी सारे हैं और अर्न भी जाते था, इसलिए देखिए हमने ये ऐड वॉच किया तो हमें इसके 0.10 क्रेडिट मिल गए। ठीक है ना, बैक जाते हैं तो दूसरी वीडियोस को वॉच करते हैं। फ्रेंड एनी तरह की कोई भी वीडियो हो सकती है, आप बस उसे वॉच कर लेना, उसके बाद आप उसे स्किप कर दें। ठीक है, तो ये देखें 10 क्रेडिट मिल गए, तीसरी वॉच कर लेते हैं। ये भी फिर वही आ गई। फ्रेंड आप वीडियो को चलाकर आप रख दें तब भी ये आपको क्रेडिट मिल जाएगा। ठीक है ना, ही देखें तो आप देख लें, मुझे ये मिल चुके हैं। ठीक है ना, सब्सक्राइब, ये कोई यूट्यूब चैनल है, उसे सब्सक्राइब करेंगे तो आपको क्रेडिट मिलेगा। ठीक है ना, तो मैंने इसे ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है दुनिया में भी। ठीक है ना, तो बैक चलते हैं। ठीक है ना, तो अर्निंग देख लेते हैं अब कि हमारी कितनी होगी। तो ये देख लें 2.3, मैंने सिर्फ 5 मिनट में किया है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलना। फ्रेंड मैं आपको वीडियो देना, ठीक है ना, तो विड्रॉ आप कैसे ले सकते हैं मैं बता देता हूँ। अर्न मनी क्लिक करेंगे, उसके बाद आप मोबाइल नंबर, ठीक है ना, एंटर अमाउंट विड्रॉ, यहाँ पे आप विड्रॉ ले सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।